बेस्ट कफ सिरप फॉर सीजनल कफ, जो भी सीज़न चला हुआ है इसके लिए आता है एस्कोरिल LS, बहुत अच्छा कफ सिरप है। और LX ग्लेनमार्क का, इसमें बहुत सारे आते हैं। आयुर्वेदिक में आपका टॉरेक्स, झंडू कफ सिरप, एम्ब्रोडिल LX, ये तो एलोपैथिक है। हनीटस कफ सिरप आता है, एक कुक का आता है मुल्तानी का, लेकिन जो मैं करंट में यूज़ कर रहा हूँ अभी बहुत ही बेहतरीन रिज़ल्ट है। हेलिच इंटरनेशनल कंपनी का है होम्योपैथिक कफ सिरप, और इसमें हर्बल भी आता है। ये इसका हर्बल है, बहुत ही अच्छा रिज़ल्ट है चिल्ड्रन पे और अडल्ट्स पे भी चल जाता है। जेनरिक में भी आते हैं बहुत से, जैसे चुप सिरप हो गया, यूनिकफ EX वेट कफ के लिए, और ये आता है डेरिफाइलिन LS, बहुत अच्छे कफ सिरप हैं ये।